वेलकम टू मलकाज़ रेसिपी मेरे वीडियोस को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया हम इस वीडियो में आपके लिए लाए हैं न्यू वायरल स्नैक्स की रेसिपी जो कि है चिकन क्रिस्पी फ्राई वॉनटन, जो कि बहुत टेस्टी लगता है और बन भी जाता है बहुत झटपट से जिससे कि आप स्नैक्स के तौर पर बनाएँ और अपने बच्चों को और घर वालों को खुश करें तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं आपके लिए क्रिस्पी चिकन फ्राई वॉन्टो चिकन लिए हैं हमने ये ढाई सौ ग्राम चिकन है बोनलेस इसको हमने क्यूब्स में काट लिया है ये दो शिमला मिर्च है और ये अनियन है एक आप अगर इसको स्टोर करने वाली हैं तो अनियन को आप अच्छे से चॉप करके उसका रस निकाल लें उसका पानी निकाल लें और फिर इस्तेमाल करें ये एक चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच ही ज़ीरा है ये एक चम्मच नमक है दस एम एल सोया सॉस है दो छोटी चम्मच हमने लिया है ये सोया सॉस में नमक होता है इसलिए हमने नमक का इस्तेमाल कम किया है ये वाइट वनीगर है ये भी टेन एम एल है और ये एक टी स्पून अदरक लहसन का पेस्ट है ये हरी मिर्च है इसको हम इस तरह से स्टोर करके रखते हैं जिप पाउच में इसकी डंडी तोड़ के ये काफ़ी टाइम तक फ्रेश रहता है तो आप भी ऐसे ही स्टोर करके इसे रख सकते हैं और जब ज़रूरत हो इस्तेमाल करें ये स्प्रिंग अनियन है इसे भी हमने कट करके इस तरह से जिप पाउच में रख लिया है चिकन को हम पहले थोड़ा सा कीमा बना लेते हैं चिकन का क्योंकि हमें सब्ज़ी के थोड़ी से चंक्स चाहिए इसलिए हम चिकन को पहले थोड़ा सा पीस लेते हैं इसके बाद हम अप, इसमें अपने वेजिस को ऐड कर लेंगे सारे मसाले के साथ नमक काली मिर्च जीरा सोया सॉस विनेगर जिंजर गार्लिक पेस्ट ऑयल है ये 20 ml आप चाहें तो इसकी जगह पे बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं हरी मिर्च और ग्रीन स्प्रिंग ऑनियन इसको सबको डालकर हम अच्छे से चर्न करेंगे ऐसा करेंगे कि थोड़ा सा हमारा चंक्स जो है वेजिस का वो रहे इस तरह से पूरा पेस्ट हो जाता है वो भी ठीक है मगर अगर इस तरीके से होता है चंक्स तो बहुत अच्छा लगता है बस इस तरह से हमने ये हेल्दी पट्टी हमारी जो है हमने होममेड बनाई है इसकी रेसिपी आप जाके डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं ये बहुत इजी जल्दी से बन जाता है इस समोसा पट्टी को हम इस तरीके से दो टुकड़ों में करके ये चौकोर शेप का बना लेते हैं अब हम इसके वन बनाएंगे वन बाइट स्नैक्स से ये तो इसलिए उसी हिसाब से हमें ये स्टफिंग को डालना है अब हम सेलरी को लगा इसे अच्छे से हम चिपका देंगे ताकि इसमें ऑयल वगैरह अंदर में ना जाए बहुत अच्छे से हमें इसे चिपकाना है ये देखिए बस हल्का हल्का से प्रेस करने पर ही ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा अब हम अपने फर्स्ट फिंगर की हेल्प से इस तरह से पुश करेंगे और इसे एक छोटी सी डेंगी बना देंगे ये देखिए ये बोर्ड छोटी सी बोट बन गई है हमारी क्यूट से वॉन्टन बस इस तरीके से ही हमें इसे बनाना है ये बहुत इजी है आप इसको बनाने में बच्चों की हेल्प भी ले सकते हैं ये देखिए यह हमारी कितनी प्यारी सी वनटोन बन गई है आप इसे दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दें जब ये थोड़ा सा कड़ा हो जाए तो फिर इसे आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर या फिर जिप पाउच बैग में इसे स्टोर करके रख सकते हैं तेल हमारा देखिए गर्म हो चुका है अब हम इसमें हमारे वान्टोन डालेंगे एक बैच हमारा फ्राई हो चुका है जो कि शूट नहीं हुआ इस तरह से बस ये बहुत जल्दी से बन जाता है और अंदर के चिकन के भी आपको टेंशन नहीं लेनी है वो बहुत अच्छे से गल जाएगा कुछ भी इसमें आपको कच्चा कच्चा या कुछ भी इस्मेली नहीं लगेगा ये देखिए ये बन गए हमारे बॉन्ट अब हम इसे निकाल लेते हैं और सर्व करते हैं ये बहुत टेस्टी और बहुत जल्दी बन जाता है एक बार बनाकर महीने भर तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं ये देखिए कितना खूबसूरत बना है ये और बहुत टेस्टी और घर में बना हुआ है तो बहुत हेल्दी भी थैंक यू फॉर वॉचिंग